बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे चिकन हलीम बनाने का तरीका। जो आप लोग बड़े बड़े रेस्टोरेंट से मज़े के साथ हलीम खाते हैं, उसी हलीम की रेसिपी हम आपके साथ शेयर करेंगे। ये भी एक अच्छे रेस्टोरेंट की हलीम है, बहुत ज़्यादा जायका है। इसका एड्रेस भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा, आप लोग ज़रूर खा के हमें कमेंट में बता सकते हैं। तो चलते हैं अब इसकी रेसिपी की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले चूल्हे पर रखेंगे पानी का देगचा। पानी है 10 किलो। पानी जब आप लोग देखें कि थोड़ा सा गर्म हो चुका है, हल्का सा नीम गर्म हो चुका है, तो आपने इसमें डाल देना है दलिया। 10 किलो पानी है, 3 किलो दलिया। गंदम का जो दलिया होता है, बिल्कुल बारीक सा दलिया होना चाहिए, वो आपने इसमें डालना है। और कुछ टाइम के लिए इसको हिलाना है, साथ में ही इसके मसाले भी डालते जाएंगे। बिल्कुल ये परफेक्ट हलीम है, ये एक रेस्टोरेंट की हलीम है माशाल्लाह। बहुत एक जायकादार, जिसको कहते हैं कि हलीम कमर्शियल आप लोग खाते हैं दुकानों से, एक अच्छी हलीम, उसी की रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो जनाब, दलिया दलिया डालने के फौरन बाद ही 1-2 मिनट बाद आपने इसमें दादड़ मिर्च डालनी है और फूड कलर डालना है। दादड़ मिर्च है 1 पाव, यानी कि 250 ग्राम, और 20 से 25 ग्राम फूड कलर, जो जर्दा कलर होता है, वो आप इसमें डालेंगे। उसके बाद इसमें डालेंगे नमक। नमक 100 से 150 ग्राम यहां पर आप डालेंगे। इसको बाद में चेक करके पूरा भी किया जा सकता है। तो ये तीनों चीजें आपने यहां पर डालनी है और आग को दरमियाना सा ही रखना है, बहुत ज्यादा तेज भी नहीं और कम भी नहीं। तो आप इसको हिलाते जाएंगे। कुछ टाइम बाद ये इस तरह दलिया आपको नजर आएगा, मतलब पानी इसमें जज़ब होता हुआ आपको नजर आएगा। और दलिया भी जो है ये फूलना शुरू हो जाएगा, मतलब मुकम्मल से गल जाएगा। ये गंदम का दलिया है। हल्की सी आग पे आप इसको पकाएंगे, मतलब दरमियानी सी जो आग होती है। स्टेप बाय स्टेप सारी की सारी चीजें मैं आपके साथ शेयर करूंगा, आगे बनाना आपका काम है। तो ये दलिया यहां पर आप लोग चेक करें कि मुकम्मल से जो है ये गल चुका है, फूल भी चुका है, पानी भी इसमें सारा का सारा जो है ये जज़ब हो चुका है। इस तरह ये होना चाहिए। अब करना क्या है कि इसमें दाल डालनी है। दाल पहले से उबाल कर रखी हुई है, चने की दाल। चने की दाल प्रेशर कुकर में पहले से उबाल कर रखी है, इसमें ही आपने चिकन उबालना है। 2 किलो चिकन जो है, सीने के पीस, वो आपने दाल में ही उबाल लेने हैं। 5 किलो ये दाल है, 5 किलो दाल इसमें अब डाल देनी है। जब आप लोग देखें कि दलिया मुकम्मल से गल चुका है, उसके बाद गली हुई दाल प्रेशर कुकर में पहले आपने दाल को उबालना है, उसके बाद इसमें डाल देना है आग दरमियानी पे। फिर आपने इसको हिलाते जाना है। तकरीबन ये 1 घंटे बाद ये भी मुकम्मल से गल जाएगी, एक जान हो जाएगी इसमें। इस तरह आपको नजर आएगी। दलिया भी बिल्कुल नजर नहीं आएगा, दाल वगैरह भी बिल्कुल नजर नहीं आएगी, पानी भी इसमें सारा का सारा जज़ब हो चुका है, सारी चीजें मतलब एक जान हो चुकी हैं। उसके बाद इसमें जीरा जीरा डालेंगे। तकरीबन 200 ग्राम जीरा है और 200 ग्राम ही काली मिर्च है। 200 ग्राम जीरा, 200 ग्राम काली मिर्च, मतलब दादड़ सा किया हुआ है। बहुत ज्यादा जो ब्रीक पाउडर होता है उस तरह इसको नहीं बनाना, दादड़ किया हुआ है। यहां पर आप इसको अच्छे से घोटा लगाते जाएंगे। आग दरमियानी है, तेज भी नहीं है और ना ही कम है। आप इसको घोटा लगाते जाएंगे तो ये एक जान चीजें जो है होती जाएंगी। दाल है और दलिया है। दाल चने की है। चने की दाल के अलावा इसमें मूंग की दाल, माश की दाल वगैरह भी डलती है, लेकिन अभी यहां पर सिर्फ और सिर्फ चने की दाल ही है, क्योंकि इसका ही काफी ज्यादा जायका है। कोई जरूरत नहीं है दूसरी दालें डालने की। अगर आप लोग दूसरी इसमें मूंग की दाल, माश की दाल भी डालना चाहें तो वो भी तकरीबन आधा किलो या किलो किलो वो डाल सकते हैं। ठीक है जी। अगर नहीं डालनी तो ये रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर कर दी है, इसका भी बहुत ज्यादा जायका है, आप ट्राई करें। दाल दूसरी जो मूंग की है, माश की है, वो भी डालना चाहें, दोबारा से बता दूं, तो वो भी आप तकरीबन आधा आधा किलो या 1-1 किलो इसमें, 1-1 किलो नहीं, आधा आधा किलो आप इसमें डाल सकते हैं। तो अब ये दोनों चीजें एक जान होती हैं। मसाले भी इसमें सारे के सारे अच्छे से जज़ब हो चुके हैं, सारी चीजें जो हैं जज़ब हो चुकी हैं। पानी भी इसमें आपको नजर नहीं आ रहा। पानी मतलब इसमें नजर नहीं आना चाहिए। ये नहीं करना कि आप लोग इसमें आग थोड़ी सी तेज रख दें और ये मुकम्मल से सख्त हो जाए, ऐसा नहीं है। थोड़ा सा पानी खुशक होता जाएगा तो आपने आग को फौरन बंद कर देना है। जब ये सारी चीजें देखें कि एक जान होती है आपको नजर आ रही है, तो आपने आग को बंद करके इसको डिश आउट कर लेना, मतलब देगचे से निकाल के देग में डाल लेना है। अब दाल मुकम्मल
तैयार हो चुकी है। देग में डाल के इसको ग्राइंडर लगाएंगे। ये ग्राइंडर जो है ये रेस्टोरेंट वालों के पास ही होती है, घर में अवेलेबल नहीं होती। ना ही सब लोगों के पास, जो होटल वाले हैं उनके पास भी अवेलेबल नहीं होती। जो लोग हलीम वगैरह बनाते हैं उनके पास ही होती है। तो ग्राइंडर ऊपर रख के जनाब इसको 15 से 20 मिनट के लिए आपने ग्राइंड करना है, ताकि जो इसमें दलिया वगैरह है वो बिल्कुल भी नजर ना आए। ठीक है जी, 15 से 20 मिनट तक आप इसको ग्राइंड करेंगे। तो फिर आप इस तरह इसको चेक करेंगे। जब देखेंगे ये इस तरह हो चुकी है, कोई चीज दलिया वगैरह दाल इसमें नजर नहीं आ रही है, तो फिर आप इसको छोड़ेंगे। इस तरह ये होने चाहिए। यहां पर हलीम जो है ये तैयार हो चुकी है। अब इसमें और कौन सी चीजें डालनी है, मतलब कि इसको अब खाने के लिए, जो जायकादार बनाने के लिए, और इसकी बाकी चीजें हैं वो भी मैं आपको बताता हूं। चिकन है, 2 किलो चिकन, सीने का जो पीस होता है वो आपने दाल में ही इसको उबालना है। जब आप लोग दाल प्रेशर कुकर में उबालें या प्रेशर के बगैर, तो उसमें ये चिकन भी डाल दें। चिकन भी गल जाएगा और दाल भी गल जाएगी। तो जनाब बाद में चिकन के आपने इस तरह रेशस बना लेने हैं। इसमें जो हड्डी है, हड्डी भी होती है सीने के बीच में, हड्डी आप इसकी अलग कर लेंगे। हड्डियां हलीम में नहीं डालनी है। तो इस तरह बिल्कुल बारीक जो छोटे रेशस होते हैं उस तरह करना है, जैसे कि तार होती है, उसी तरह आप इसको बनाएंगे। तो डाल देंगे हलीम में। ठीक है जी, दाल में डालेंगे और फिर जो इसको अच्छे से गोटा लगाएंगे। अब इसको ग्राइंडर कर दिया है, लेकिन अब जरूरत है इसको गोटा लगाने की, ताकि ये जो चिकन है इसमें मुकम्मल सारा का सारा जज़ब हो जाए, नजर ना आए। ये सारा 2 किलो चिकन है, 5 किलो दाल है, 3 किलो दलिया है, 2 किलो चिकन है, 10 किलो इसमें पानी डाला है, और बाकी जो मसाले हैं 200 ग्राम इसमें दादर मिर्च है। इसी तरह सारे के सारे मैंने स्टेप बाय स्टेप आपको बताए हैं, कि जो बंदा हमारी वीडियो देखेगा इंशाल्लाह उसको कुछ ना कुछ जरूर फायदा होगा, वो कुछ ना कुछ तो ये बना सकेगा। लेकिन ये बात होती है अपने हाथ की, कि हाथ का भी एक जायका होता है। कि एक बंदे को 20 साल हो चुके हैं काम करते हुए, एक बंदा जो है 1 माह हो चुका है उसको काम करते हुए, तो वो यूट्यूब से वीडियो देख के हलीम बनाएगा तो ये बिल्कुल भी नहीं होगा कि जायका बराबर हो। अब इसको लगेगा तड़का। तड़के में होगा ½ किलो घी और ½ किलो प्याज। इसकी तरी भी होती है। जिस तरह ये तड़का मतलब आपने बनाना है, उसी तरह इसकी तरी भी बनती है, कि आप लोग इसका प्याज जो है वो अलग कर लें, जो घी बचता है वो बन जाती है इसकी तरी। इसका मतलब यही तरीका है। और भी लोग जितने मतलब हलीम का काम करते हैं, उन लोग का, हर बंदे का मतलब अलग अलग अपना ही तरीका होता है। लेकिन जो एक सही तरीका है, जायके वाला तरीका है, हम आपके साथ वही शेयर करते हैं, कि जायका भी अच्छा हो और तरीका भी सिंपल हो। तो घी ½ किलो है, यहां पर मुकम्मल से गर्म हो जाता है। कुछ ही टाइम बाद ये जो प्याज है ये फ्राई हो जाएगा इंशाल्लाह, मतलब ब्राउन होता हुआ आपको नजर आएगा। तो यहां पर आप लोग अगर 1 किलो घी भी डालना चाहे या 1 किलो प्याज भी डालना चाहे तो वो भी हो सकता है। थोड़ा बहुत ऊपर नीचे चीजें हो जाए तो कोई मसला नहीं है। सिर्फ और सिर्फ मसला होता है नमक और मिर्च का, बस। बाकी चीजें थोड़ी बहुत कम या ज्यादा हो जाए, इससे जायके में किसी किस्म का कोई फर्क नहीं आने वाला है। तो प्याज मुकम्मल जब ब्राउन हो जाए तो फिर आपने हलीम की देग में डाल देना है ये तड़का। तो अब इसको अच्छे से गोटा लगाना है। अच्छे से गोटा लगाएंगे तो ये सारी चीजें जो है एक जान हो जाएंगी। मतलब इसमें प्याज भी आपको नजर नहीं आएगा, घी भी आपको इसमें नजर नहीं आएगा। अच्छे से घोटा लगाना है। ठीक है जी, पहले तो मतलब ग्राइंडर के साथ इसको किया है बिल्कुल बारीक, उसके बाद घोटा लगाना है। इस तरह ये लकड़ का एक घोटा होता है, वो आपने इस्तेमाल करना है। अगर आप लोग रेस्टोरेंट पे ये काम करना चाहें तो घर में भी आप बना सकते हैं। तो ये जो हलीम है बहुत जायकादार है। तो जनाब एक सही जो रेस्टोरेंट है, अच्छा काम है माशाल्लाह, इनका एक नाम है, वहाँ की ये हलीम है। आप लोग इसको ज़रूर ट्राई करें। बिल्कुल परफेक्ट चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं सही। तो ये हलीम यहाँ पर आप लोग देखेंगे इस तरह ये बनी है। अब आगे भी इसकी जो चीज़ें होती हैं कि जो अब कस्टमर को ये प्लेट में डाल के देनी होती है हलीम, तो इसके साथ में कौन सी चीज़ें होती है वो भी सारा कुछ मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब करना है। जो लोग नए हैं हमारे चैनल पे, जो हमारे पुराने सब्सक्राइबर हैं, उन लोग का बहुत शुक्रिया। वीडियो को लाइक किया करें, वीडियो को शेयर भी किया करें, ताकि हमारी वीडियो बहुत ज्यादा लोगों तक पहुंचे और हम आपके लिए अच्छी अच्छी ऑथेंटिक रेसिपीज लेकर आ सके। तो ये जो दुकान है चुराही मुर्ग चने एंड चिकन कूजी हलीम, ये जफरवाल में मौजूद है। आप लोग ये हलीम खाकर जो है वो ट्राई कर सकते हैं, इसका जायका जो है वो चेक कर सकते हैं। तो जनाब आप हमें कमेंट में भी बता सकते हैं, अगर इसी इलाके के लोग ये हलीम ट्राई करना चाहे तो जफरवाल में ये दुकान मौजूद है, आप लोग जरूर ट्राई करें।
तो उसके बाद इसके साथ लास्ट में होता क्या है कि जब लोग आप लोग प्लेट में हलीम डालते हैं तो उसके साथ कौन सी चीज़ें होती हैं, कितनी होती हैं, कैसे होती हैं, सारा कुछ मैं आपको बताता हूँ। इसके साथ अदरक होता है, बिल्कुल बारीक काटा हुआ। उसके बाद फ्राई प्याज होता है। प्याज फ्राई दुकान वाला नहीं, आपने खुद ब्राउन करना है तो फिर इस्तेमाल करना है। पुदीना होता है, हरी मिर्च होती है, लींबू होते हैं। ये पांचों चीजें जो हैं आपने रखनी है। मतलब जितनी क्वांटिटी में मर्जी आप लोग रख लें, लेकिन थोड़ी थोड़ी ये चीजें डाल के देनी होती हैं प्लेट में। तो हलीम को डालते हैं प्लेट में, और ये चीजें जो है साथ में हम डालेंगे। इसके ऊपर तरी भी डलती है। तरी का मैं आपको तरीका बता देता हूं कि पहले भी बताया कि तरी का कोई अलग तरीका नहीं है। प्याज को आपने फ्राई करना है और प्याज को अलग कर लेना, जो पीछे घी बचा वो इसकी तरी बन गई। तो इस तरह आप लोग ये थोड़ी थोड़ी चीजें जो है इसके ऊपर डालेंगे, और जनाब हलीम की जो प्लेट है वो मुकम्मल तैयार हो चुकी है। फ्राई प्याज है, उसके बाद है हरी मिर्च है, लींबू है, पुदीना है, अदरक है। ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं हलीम के साथ होती हैं। आप लोग ट्राई करना चाहें तो अपने घर में भी इसको बना सकते हैं, रेस्टोरेंट में भी इसको बना सकते हैं। हलीम मुकम्मल से तैयार हो चुके हैं। तो हमारी वीडियो का टाइम भी यहाँ पर मुकम्मल होता है। रेसिपी अगर आप लोगों को अच्छी लगे तो आपने वीडियो को लाइक ज़रूर करना है और इसको शेयर भी ज़रूर करना है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।